होना चाहिए, इसका कारण नरेंद्र मोदी है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। और अब हम जा रहे हैं राजीव नगर भाई के साथ घूमने के लिए। ये हमारे भाई आए पड़े हैं। चाबी बंद करके स्टार्ट करें एक बार दोबारा। बाकी लोग देखते रहते हैं, देखो ऐसे। ये हमारी ऑडियंस है, ये जो हमें सपोर्ट करती है, जो हमें बहुत सारा प्यार देती है, वो ये लोग हैं। भाई को सब्सक्राइब करो। ऐसे लोगों की मुझे बहुत सख्त ज़रूरत है। और हम वहाँ से अपने लिए कुछ लेंगे भी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। चलो। तो ये भाई साहब है हमारे, चिकन लेने आए। चिकन देखो, बड़ी बातचीत है भाई की। भाई चिकन बकरा मुर्गा सब पाल रहे हैं ये लोग, देख रहे हो। तो यहाँ जो हम लेने आए थे वो तो नहीं मिला है। अब हम जाएंगे दूसरी जगह पे। भाई ये पशु पक्षी खाने से क्या मिलता है? ये पशु पक्षी नहीं खाना चाहिए इंसान को, घास फूस खाओ भाई। छीलता था, भूल गया भाई मैं नहीं खाता भाई, ये सब गलत चीजें नहीं करता मैं। अब चलते हैं दूसरी जगह पे पशु पक्षी लेने। तो जो भी होगा दिखाएंगे, बताएंगे। आगे बैठो। ये सब मत दिखाएगा भाई जो दिन का दिनचर्या होती है ना, कुछ चीजें नहीं दिखा रही चीजें। हटा दूंगा मैं चला। ऐसे आ रहा तो ऐसे घुमा देगा, ऐसे आसानी होगी। जब तू ऐसे करके और ऐसे पलटता है ना, कैसे पलटता है? मैं ऐसे और ऐसे वो वीडियो वो हो जाती है। नहीं, मैं कर देता हूँ, ठीक कर देता हूँ। गाइस जी मेरे को वीडियो बनाने का तरीका बता रहा था, ये भी मैं दिखाऊंगा। भाई ने मुझे कैमरा पकड़ना सिखाया भाई, ठीक है। बाकी ये जो अंकल जो कर रहे हैं वो तो नहीं दिखाएंगे, गलत बात है। तो बातचीत कैड है, भाई ने ले लिया अपना सामान, ठीक है। डन है भाई, अपना सामान तो उठा लो वहाँ से। भाई पकड़ लेगा, मैं क्यों पकड़ूंगा किसी का। देखो भाई ये पशु पक्षी दिखा दे। हाँ ये पशु पक्षी वाले लोग हैं। हेलो भैया, हेलो कर देना। मत करो, मैं कर दूंगा। हैं? अबे वीडियो कौन बनाएगा फिर? तो पशु पक्षी तो ले लिया हमने। अब हम चलते हैं घर की तरफ। उसके बाद कहीं और भी जाना है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। ये हमारे यहाँ का हनुमान मंदिर है, मतलब हनुमान जी का मंदिर है। हेलो हाँ हाँ, ले इसी में मुर्गा बना रहा दिखा रहा कहने के लिए, उसे थोड़ी देर बाद हनुमान जी का मंदिर दिखा रहा। तो मैंने मंदिर दिखाया, मैंने ये थोड़ी बोला है कि यहाँ से मुर्गा लेके जाओ फिर मंदिर पे जाओ। मैंने ये थोड़ी बोला भाई, किसी को गलत बातचीत थोड़ी। गाइस आप बताओ, आप बताओ भाई। हाँ आप कमेंट करो। ये हमारी राजीव नगर की धरती पे दुकान खोल रखी है। हाँ ये आप राजीव बताओ नगर की भाई, धरती पे। आप बताओ भाई, हमारे कोई डिस्काउंट नहीं दिया भाई, 200 रुपये लिए भाई पूरे भाई। आप बताओ भाई, ये नहीं होना चाहिए, इसका कारण नरेंद्र मोदी है। इसका कारण नरेंद्र मोदी है। जो भी है मजाक मस्ती की बातचीत है। चलो गलियों को चीरते हुए और हवा को फाड़ते हुए निकलते हम लोग
पहुँचते हैं अपने घर, जन्मभूमि पे। ठीक है, अपना काम हो गया। अब ये यहाँ से हो रहे हैं पार। मैंने बोला भाई चलो एक बार चाय पीने। देखो देखो कैसे पार आ रहा है, आ रहा है शेर। ये भी है, आ रहा है क्या? तो अब हम जा रहे हैं एक रिसेप्शन में। मतलब मेरे फ्रेंड के पास ही कार्ड आया था, मेरे पास तो नहीं आया था, बट उसने मुझे बहुत फोर्सफुली बोला चलने के लिए, तो हम जा रहे थे। ये भाई खुद ही ड्राइविंग कर रहे थे, देखो कितनी गंदे तरीके से भगाते हुए लेके जा रहा है। 120 प्लस में काटा चलेगा, ये ऐसे ही जाएगा। बाकी वहाँ पर पहुँचते हैं, जो भी वहाँ का होता है दिखाते हैं आपको। ज़्यादा शूटिंग वगैरह तो नहीं करेंगे, पर ये होगा कि जो भी होगा आपको दिखा देंगे, मौज मस्ती हमारी। गाइस हम आए थे लगन में, ये देखो इसको शेर। ब्लॉग तो मेरा बोल दिया है भाई। मैं देखो, मेरे देखो, ये देखो हेल्दी फूड, ठीक है। और अगर मुझे गाली नहीं पकड़ी है, पर भाई ने ना भाई चौथी पूरे गार्डन की देखो। गार्डन में जितना खाना है ना उतना एक तरफ, और इसकी थाली में खाना एक तरफ। ये देखो देखो खाना और भी थाली में देखो, ये रहा। पर भाई के साथ आपका देखो, और खाना खा ली ना स्क्वायर फीट के हिसाब से खाना ले रखा है इसने। हाथ के लिए 1 रोटी, पैर के लिए दो चावल। तो खाना पीना क्यों हो गया था, तो खाना पीना क्यों हो गया था, तो उसके बाद हम चल रहे हैं सब, घर चल रहे हैं हम। ये देखो बहन के भाई को, ओए बहन के भाई। भाई ने गाना चला दिया, अब कॉपीराइट आ जाएगा, मैं वीडियो बंद कर देता हूँ। ये देखिए देखिए Soy arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. हाँ वही लगा ले, यही करते हैं। देख रहे हो ये जो घर है ना, मैं पूरा व्यू नहीं दिखा पाऊंगा आपको, पर देखो ये मेरे ख्याल से ना पूरे जो अपना गुड़गांव है ना, ये सेक्टर 15 पार्ट 1 का सबसे अमीर घर यही है यहाँ का। और गाड़ी देखिए आपने, लाइनों से गाड़ी लगा रखी है, बिल्कुल ऐसे जैसे कि पता नहीं क्या ही शोरूम खोल रखा है अगले ने। भाई इतना महंगी बातचीत है उस बंदे की, ना मैं उसे जानता हूँ ना कुछ है, बस मैं यहाँ से आते जाते निकलता हूँ। तो आज लोग मैंने आपको भी ये सब दिखा दिया। तो ये था मेरा आज का पूरा ब्लॉग, जिसमें मैंने दिन में तो शूट नहीं करा, शाम को दोस्त आया, उसके साथ चिकन शॉप पे गए, जो भी करा, चिकन वगैरह लिया उसी ने, अपने घर पे ले गया, बनाया जो भी है। फिर उसके बाद उसने इमिडिएटली एकदम बोल दिया कि शादी में जाना है, मतलब लगन टीका में जाना है, जो भी होता है, रिसेप्शन जो भी है वहाँ गए। जो भी मजाक मस्तियाँ था वो भी है। मेरा आते टाइम मेरे सर में दर्द होने लगा, तो मैंने अभी तेल लगाया देखो बालों में, और अब मैं सोऊंगा। मैं बहुत थक चुका हूँ। तो बाकी कल का ब्लॉग भी इंटरेस्टिंग होगा, मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। थैंक यू सो मच मेरी वीडियो को देखने के लिए।